हेलो गाइस, आप लोग कैसे हो। मैं भी आया हूँ ग्रैंड सिटी मॉल में थोड़ा सा घूमने के लिए। रूम पे बैठे बैठे बोर हो रहा था। अभी फ्रिज का प्राइस देख सकते हो आप। इंडिया पाकिस्तान आप जहाँ से भी देख तो अपना प्राइस मिला सकते हो। ये फ्रिज का दुबई का प्राइस है 1100 रुपये है, किसी का 700 है, किसी को कुछ है। और एसी के प्राइस है, आप लोग अपने मुल्क से मिला सकते हो। यहाँ पे क्या कंडीशन है फ्रिज का, एसी का, और वहाँ पे क्या कंपेयर है। तो यहाँ से क्यों लोग भेजते हैं और वहाँ पर क्यों लेना नहीं पसंद करते हैं, और क्यों लेते हैं इंडिया में यहाँ से क्यों नहीं लेना पसंद करते हैं, आप लोग देख सकते हैं एसी का, फ्रिज का।